तो हाय गाइस, कैसे हो? आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे हो गाइस। और आज मेरे पास एक सैमसंग गैलेक्सी ग्रैंड 2 एक मोबाइल है गाइस। और इसमें प्रॉब्लम गाइस ये है, जो कि एलसीडी आपने देख लिया गाइस ख़राब है, ब्लैक सा हो गया गाइस, लाइन लाइन सी आ गया है। और इसका टच भी टूटा हुआ गाइस। तो आज मैं इसकी रिप्लेसमेंट करने वाला हूँ, टच और एलसीडी दोनों। तो गाइस, अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए, ताकि हम इस तरीके की कोई वीडियो डालें ताकि इसकी नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए गाइस। तो गाइस, इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। तो इस वीडियो में आपको इस फ़ोन के डिसम्बलिंग के बारे में पता चल जाएगा कि फ़ोन को डिसम्बलिंग कैसे किया जाता है, कहाँ से किया जाता है, क्योंकि इस फ़ोन को पूरा ओपन करने वाला हूँ और फिर उसके बाद मैं टच और एलसीडी लगाने वाला हूँ। तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। चलते रहिएगा। Let's go.